फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जियांस फन लर्न। पिछली बार हमने बच्चों को सी का साउंड सिखाया था, कब उसे क पढ़ना है और कब उसे स पढ़ना है, और उसकी हमने वोकैबुलरीज बनाई थी। इस बार हम बच्चों का लेंगे जी का साउंड, कब उसे ज पढ़ना है और कब उसे ग पढ़ना है। जब भी जी के आगे आई, ई, वाई आता है तब उसे हम ज पढ़ेंगे। जी आई एम ए जी आई सी, मैजिक। ज का साउंड आया। एम ए आर जी आई एन, मार्जिन। ज का साउंड आया। जी आई ए एन टी, जायंट। ज का साउंड आया। ई एन जी आई एन ई, इंजन। ज का साउंड आया। जब भी जी के आगे आई आएगा उसका साउंड ज आएगा। ऐसे ही जी के आगे ई आएगा। जी के आगे ई आएगा। जी ए जी ई, एज। जी ई आर एम, जर्म। पी ए जी ई, पेज। इसी तरह से इसका साउंड ज आ रहा है, जबकि उसका राइटिंग पैटर्न जी है। साउंड पैटर्न और राइटिंग पैटर्न यहाँ पे डिफरेंट हो रहा है। इस तरह से हम वोकैबुलरीज बच्चों को बना के देंगे एक बुक में। जैसे मैंने पिछली बार सी के साउंड में आपको वोकैबुलरीज बनाना कैसे है वो बताया था। इस तरह से आप वोकैबुलरीज बना के देंगे तो वो बच्चों को ज़्यादा हेल्पफुल रहता है पढ़ने में और साउंड को याद करने में। इसी तरह से हम जी को कब जी के आगे वाई आता है, जैसे जी वाई एम, जिम। ई जी वाई पी टी, इजिप्ट। इसका साउंड ज आया। इसका मतलब जब भी जी के आगे ई आई वाई आता है इसका साउंड हमेशा ज ही आएगा। इसी तरह से कब जी को ग पढ़ना है। जी का हमने ये साउंड बच्चे को सॉफ्ट साउंड ले लिया होता है, हार्ड साउंड ले लिया होता है, और ये साउंड बच्चे ज़्यादा जल्दी से ग्रास्प करते हैं क्योंकि ये हमने फोनिक साउंड के थ्रू उन्हें सिखाया होता है। जी फॉर ग, ग ग गन। इस तरह से हमने उसे वो साउंड सिखाया होता है, इसलिए इस साउंड से वो बहुत फैमिलियर होते हैं और ये साउंड वो कर लेते हैं। पर हमें जी का ग वाला साउंड यानी ग वाला साउंड और ज वाला साउंड, ज वाला साउंड हो गया होता है और ज वाला साउंड हम अभी उन्हें सिखाते हैं क्योंकि जी को हम फोनिक साउंड के ग ग गन सिखाते हैं। तो अगर हम ये साउंड तभी सिखाएंगे तो वो ये दोनों साउंड में कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए हम पहले ये साउंड लेते हैं। फोनिक में जो साउंड सिखाया होता है वो वही हम राइमिंग में लेते हैं, 2 लेटर वर्ड 3 लेटर वर्ड्स में लेते हैं। अब हमें उसे जी का और भी साउंड सिखाना होता है। जी के आगे ई आई वाई आएगा तब वो हमेशा ज ही साउंड आएगा, और उसके बाद जी एल ओ वी ई, ग, ग्लव। जी ओ, गो। जी आर ए पी ई, ग्रेप। जी ए जेड ई,
गेज, PIG, पिग। इसी तरह से जब भी ये साउंड आएगा तो ग आएगा। इसके अलावा कोई भी साउंड आएगा तो उसका साउंड, कोई भी वर्ड आएगा तो उसका साउंड ग आएगा, यानी जी लिखते हैं। और साउंड भी वही आएगा और राइटिंग पैटर्न भी वही आएगा। इसी तरह से इसमें कुछ एक्सेप्शन रूल्स है, जो GIVE, GI होने के बावजूद भी उसे ज नहीं पढ़ रहे हैं, ग पढ़ रहे हैं। गिव, GIFT, इसको हम ज नहीं पढ़ रहे हैं, ग पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे एक रूल फॉलो किया था GIY, वो रूल यहाँ पे फॉलो नहीं हो रहा है, तो इसके हम एक्सेप्शन रूल्स कहते हैं। तो कुछ इस तरह से एक्सेप्शन रूल्स की वोकैबुलरीज बच्चों को बना के दीजिए, और कुछ ग साउंड वाले और ज साउंड वाले के रूल्स बना के दीजिए। इस तरह से वोकैबुलरीज बनाएंगे और बच्चे इजीली उसे पढ़ने में आसानी होती है और वो कंफ्यूज नहीं रहते हैं। इसीलिए वोकैबुलरीज बना के दीजिए बच्चों को, ग के साउंड वाले और ज के साउंड वाले, इसके वोकैबुलरीज बना दीजिए। ग के साउंड वाले हम उन्हें कराते हैं नर्सरी में, जूनियर सीनियर केजी में ये साउंड हो गया होता है। हमें ये साउंड की वोकैबुलरीज उन्हें बना के देनी है, ताकि उसका ये कन्फ्यूज़न ना रहे कि उसे कब ग पढ़ना है और ज करना है। और ये कन्फ्यूज़न जितना वो वर्ड्स पढ़ेंगे, उससे वो कन्फ्यूज़न उनका धीरे धीरे दूर होगा और उनकी ग्रास्पिंग भी अच्छी होगी वर्ड्स में।